अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जिस मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं वह मेडिसिन खांसी के लिए और कफ़ के लिए बहुत बढ़िया मेडिसिन है। उस मेडिसिन का नाम है तुलसी सिरप। यह सिमलिया कंपनी का सिरप है। यह इम्यूनिटी बूस्टर सिरप है। इसमें कई प्रकार की होम्योपैथिक मेडिसिन मिली हुई है जो कि खांसी और कफ़ को ठीक करती है। इसे आपको एक एक चम्मच सुबह और शाम लेना है। इसकी एमआरपी 60 रुपये है। यह आपको कहीं भी होम्योपैथिक मेडिसिन की दुकान पे मिल जाएगी। ऐसे ही और होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी लेने के लिए